क्या आपको कान से कम सुनाई देता है या किसी तरह का आवाज़ आता है, जैसे सीटी की तरह, झिंगुर की तरह, या किसी व्हीकल के चलने की आवाज़ जैसे कि ट्रेन की आवाज़, इस तरह की आपके कान में आवाज़ आती है, जैसे कि सनसनाहट की आवाज़ आती है कान में? उसके लिए आज मैं आपको एक्सरसाइज बताने वाला हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा रिलीफ मिलेगा। जैसे कि ये पीछे वाले भाग को, कान को पीछे की ओर खींचना है और ये नीचे खींचना है। ओके, ये लगभग आपको 30 सेकंड करना है। ऊपर खींचना है फिर नीचे खींचना है। फिर इसके बाद वो ये दोनों फिंगर की सहायता से स्क्रब करना है, ये दोनों को स्क्रब करना है कान के अंदर लगा करके। फिर ये दोनों हाथ की सहायता से इसे बंद करना है, फिर खोलना है, फिर बंद करना है, फिर खोलना है। थैंक यू।